ਸਲਾਮ ਅਲੈਕਮ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਅਤੇ ਨਮਸਕਾਰ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਈ ਆਵਾਜ਼ ਟੀ ਵੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਮਾਈਂਡ ਐਂਡ ਬੋਡੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲੈ ਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸੇਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਮਾਈਂਡ, ਜਿੱਥੇ ਸਪਿਰਚੁਐਲਿਟੀ ਦੀ ਅਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਮਾਈਂਡ ਹੈ ਕੀ, ਸੋਲ ਕੀ ਹੈ, ਐਥਿਕਸ ਕੀ ਨੇ, ਵਟ ਇਜ਼ ਰਾਈਟ, ਵਟ ਇਜ਼ ਰੋਂਗ, ਵਟ ਇਜ਼ ਗੁੱਡ, ਵਟ ਇਜ਼ ਬੈਡ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਸਾਰੀਆਂ ਸਪਿਰਚੁਅਲ ਗੱਲਾਂ ਨੇ। ਡਿਫਰੈਂਟ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਰਿਲੀਜਨਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਪਿਰਚੁਅਲਿਟੀ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਵਿਦਾਊਟ ਸਪਿਰਚੁਅਲਿਟੀ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਨੋ ਰਿਲੀਜਨ। ਸਪਿਰਚੁਅਲਿਟੀ ਇਜ਼ ਦਾ ਸੈਂਸ ਆਫ ਆਲ ਰਿਲੀਜਨ। ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਹੈਲਥ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵਨ ਬਾਈ ਵਨ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਡਾਕਟਰਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਸਾਡੀਆਂ ਹੈਲਥ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਨੇ ਉਹ, ਕਿਉਂਕਿ ਲਾਈਸੈਂਸਡ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ, ਉਹ ਲਾਈਸੈਂਸਡ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅਮੈਰੀਕਾ ਤੋਂ। ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਦੇਸੀ ਹਕੀਮ ਜਾਂ ਵੈਦ ਨਹੀਂ ਫੜ ਕੇ ਲਿਆਉਂਦੇ ਕਿ ਕੋਈ ਨੈਚੁਰਲਪੈਥ ਫੜ ਲਿਆ, ਅੱਗੋਂ ਕੁਛ ਫੜ ਲਿਆ, ਸਾਰੇ ਲਾਈਸੈਂਸਡ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੇ ਆਰ ਸਰਟੀਫਾਈਡ, ਅਤੇ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਗੱਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇਣਗੇ ਉਹ ਔਥੈਂਟਿਕ ਹੋਏਗਾ। ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਵੀ ਕੰਸਰਨ, ਜਿਹੜੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਕਈ ਵਾਰ ਕੈਂਸਰ 'ਤੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਅਸੀਂ ਸ਼ੂਗਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਬਲੱਡ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਸਟ੍ਰੈਸ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਡਿਫਰੈਂਟ ਡਿਫਰੈਂਟ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਆਨਸਰ ਕੀਤਾ। ਸੋ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸੀ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਆਈ ਡਾਕਟਰਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਆਪਟੀਸ਼ੀਅਨ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸੀਗੇ, ਪਰ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਇਹ ਅਸੀਂ ਪਿਓਰਲੀ ਮੈਡੀਸਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੰਸਨਟ੍ਰੇਟ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿ ਦਵਾਈਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੀ ਰਿਲੇਟਡ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਨੇ, ਦਵਾਈਆਂ ਕਦੋਂ ਲੈਣੀਆਂ, ਕਿਵੇਂ ਲੈਣੀਆਂ, ਦਵਾਈਆਂ ਦਾ ਕੀ ਫਾਇਦਾ, ਕਵਰਡ ਹੈਗੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ, ਇਸ ਟੋਪਿਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੰਦਾ ਫਿਰ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਵੀ ਪੈਸਾ ਅਸੀਂ ਨਾ ਕੋਈ ਐਡਵਰਟਾਈਜਮੈਂਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਨਾ ਕੋਈ ਕੁਛ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਇਸ ਜਿਹੜਾ ਮੇਨ ਜਿਹੜਾ ਫੋਕਸ ਹੈ ਜਸਟ ਟੂ ਹੈਲਪ ਦਾ ਕਮਿਊਨਿਟੀ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਡਾਕਟਰਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ, ਤਾਂ ਕਿ ਥੋੜ੍ਹਾ ਮੋਟਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਡਿਟੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨੂੰ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਸਾਡੀ ਉਹੜੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ ਸਾਡੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਪੈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਜਦੋਂ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਪੈਂਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਡਾਕਟਰ ਕੋਲ ਜਾਂਦੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਇੰਨਾ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਡਿਟੇਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੁੱਛੋ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਡਾਕਟਰ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਹਾਂ, ਜੇ ਉਹ ਇੱਕ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨੂੰ ਡਿਸਕਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਲੱਖਾਂ ਆਦਮੀ ਉਹ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਸਾਨੂੰ ਬੈਨੀਫਿਟ ਮਿਲਦਾ। ਜਿੱਥੇ ਤੱਕ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਮਾਈਂਡ ਐਂਡ ਬੋਡੀ, ਇਹ BNC ਮੈਡੀਕਲ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਤਾਬੁਨ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਸਤੁਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। BNC ਮੈਡੀਕਲ ਸੈਂਟਰ ਹੈ ਕੀ? BNC ਮੈਡੀਕਲ ਸੈਂਟਰ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਬ੍ਰੈਮਲੀ ਅਤੇ ਕੰਟਰੀ ਸਾਈਡ ਦੀ ਬਿਲਕੁਲ ਨੁੱਕਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਇਹ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਮੈਡੀਕਲ ਸੈਂਟਰ ਹੈ। ਅਜੀਬ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਾਇਦ ਹੈਰਾਨ ਹੋਵੋਗੇ ਕਿ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ, ਮਿਸੀਸਾਗਾ, ਇਟੋਬੀਕੋ, ਟੋਰਾਂਟੋ, ਜਿੱਥੇ ਮਰਜ਼ੀ ਤੁਸੀਂ ਸਰਾਊਂਡਿੰਗ ਏਰੀਆ ਜਾਓ, ਇੰਨੀਆਂ ਫੈਸਿਲਿਟੀਜ਼ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਛੱਤ ਦੇ ਥੱਲੇ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੀਆਂ। ਸਾਡੇ ਕੋਲ BNC ਮੈਡੀਕਲ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਅੰਡਰ ਦੇਖੋ, ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਫਿਜੀਓਥੈਰੇਪੀ ਵੀ ਹੈ, ਕੈਰੋਪ੍ਰੈਕਟਰ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਵੀ ਰਿਲੇਟਡ ਸੇਵਾਵਾਂ ਨੇ ਉਹ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ। ਸਾਡੇ ਕੋਲ IDA ਫਾਰਮੇਸੀ ਹੈ। IDA ਫਾਰਮੇਸੀ ਦੀ ਕੀ ਖਾਸੀਅਤ ਹੈ? 365 ਦਿਨ, ਡਜ਼ਨਟ ਮੈਟਰ ਲੌਂਗ ਵੀਕਐਂਡ ਹੈ, ਕੋਈ ਕ੍ਰਿਸਮਿਸ ਹੈ, ਵਿਕਟੋਰੀਆ ਹੈ, ਨਵਾਂ ਸਾਲ ਹੈ, ਯੂ ਨੇਮ ਇਟ, ਇੱਥੇ ਉੱਥੇ ਜਿਹੜਾ ਓਪਨ ਦਾ ਸਾਈਨ ਲੱਗਿਆ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਖੁੱਲ੍ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਅਰਜੈਂਟ ਕੇਅਰ ਹੈ। ਅਰਜੈਂਟ ਕੇਅਰ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ? ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਨੋਨ ਲਾਈਫ ਥਰੈਟਨਿੰਗ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋਵੇ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਫਾਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ ਕੋਈ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕੱਟ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਫ੍ਰੈਕਚਰ ਹੋ ਗਿਆ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ, ਜਾਂ ਕੋਈ ਐਲਰਜੀ ਹੋ ਗਈ, ਕਈ ਵਾਰੀ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਮੂੰਗਫਲੀ ਤੋਂ, ਕਣਕ ਤੋਂ, ਸੋ ਮੈਨੀ ਥਿੰਗਸ ਐਲਰਜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਹੋਸਪਿਟਲ 'ਚ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, 7-7-8-8 ਘੰਟੇ ਬੈਠਦੇ ਹੋ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਬ੍ਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਵਰੇਜ ਜਿਹੜਾ ਵੇਟਿੰਗ ਟਾਈਮ ਹੈ ਉਹ 7-8 ਘੰਟੇ ਦਾ, ਅਤੇ ਇਕੱਲਾ ਫਿਰ ਉਹ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੇਬ ਵੀ ਪੋਲੀ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਾਰਕਿੰਗ ਦੇ ਪੈਸੇ ਵੀ ਦੇਣੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ। ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ BNC ਅਰਜੈਂਟ ਕੇਅਰ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਪਾਰਕਿੰਗ ਵੀ ਫ੍ਰੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਹੋਪਫੁਲੀ ਵਿਦ ਇਨ ਐਨ ਆਵਰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਵੀ ਲੈਂਦੇ ਹੋ, ਡਾਕਟਰ ਉਹੀ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਇਕੁਅਲ ਕੁਆਲੀਫਾਈਡ ਨੇ। ਸੋ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਅਰਜੈਂਟ ਕੇਅਰ ਦੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਉੱਥੇ ਨਵੇਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਵੀ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਕੁਛ ਡਾਕਟਰ। ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਡਾਕਟਰ ਅੰਕੁਸ਼ ਗੋਇਲ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇਸ ਅਰਜੈਂਟ ਕੇਅਰ ਦੇ ਹੈੱਡ ਨੇ, ਉਸਦੇ ਨਾਲ ਡਾਕਟਰ ਸ਼ਿਵਾ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਯੰਗ ਗਰਲ ਨੇ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਸ਼੍ਰੀਲੰਕਾ ਤੋਂ, ਲੇਕਿਨ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਸਾਰੇ ਸਟੱਡੀ ਕੀਤੀ ਵੀ ਹੈ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡਾਕਟਰ ਆਲ ਸ਼ੈਵੀ ਨੇ ਇਰਾਕ ਤੋਂ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈ ਉੱਥੇ, ਸਪੈਸ਼ਲਿਸਟ
ਸੀਗੇ ਇੱਥੇ ਉਹ ਫੈਮਿਲੀ ਡਾਕਟਰ ਨੇ ਦੇ ਆਰ ਵੈਲ ਕੁਆਲੀਫਾਈਡ ਦੇ ਆਰ ਵੈਲ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਜਾਓਗੇ ਨਾਟ ਓਨਲੀ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਦੇ ਆਰ ਵੈਲ ਬਿਹੇਵ ਟੂ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਪੇਸ਼ੈਂਟ ਤੋਂ ਫੀਡਬੈਕ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਡਿਫਰੈਂਟ ਡਿਫਰੈਂਟ ਗੱਲਾਂ ਦੱਸਦੀਆਂ ਕਹਿੰਦੇ ਮਜ਼ਾ ਹੀ ਆ ਗਿਆ ਜੀ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਜਾਓ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜੂਗਾ ਕਿ ਇਹ ਗੱਲ ਸੱਚੀ ਹੈ ਜਾਂ ਝੂਠੀ ਹੈ ਪਰ ਇਹ ਅਰਜੈਂਟ ਕੇਅਰ ਵੀ 365 ਦਿਨ ਖੁੱਲ੍ਹਦਾ ਲੌਂਗ ਵੀਕ ਹੁਣ ਦੇਖੋ ਨਾ ਪਿੱਛੇ ਜੇ ਇਸੇ ਮਹੀਨੇ ਸਾਡੇ ਲੌਂਗ ਵੀਕਐਂਡ ਦੇ ਬੰਦ ਸੀਗੇ ਸਾਰਾ ਬਰੈਂਪਟਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਐਕਟੀਵਿਟੀ ਲੋਕ ਇੰਜੋਏ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਪਰ ਡਾਕਟਰਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਅਰਜੈਂਟ ਕੇਅਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗੇ ਅਤੇ ਉੱਧਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮਝ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋਰ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਰਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਰੀਆਂ ਕਲੀਨਿਕਸ ਬੰਦ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੋ ਅਰਜੈਂਟ ਕੇਅਰ ਦੀਆਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਫੈਸਿਲਿਟੀਜ਼ ਨੇ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ BNC ਵਿਜ਼ਨ ਸੈਂਟਰ ਹੈ ਵਿਜ਼ਨ ਸੈਂਟਰ ਜਿਹੜੇ ਆਮ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਵਿਜ਼ਨ ਸੈਂਟਰ ਹੈ ਕੀ ਭਲਾ ਵਿਜ਼ਨ ਸੈਂਟਰ ਐਂ ਕਹਿ ਲਓ ਵੀ ਇਨਕਾਂ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਹੈ ਜੀ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਪਿੰਡ 'ਚ ਜਾਂਦੇ ਸੀ ਨਾ ਉਦੋਂ ਇਹੀ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਨਾ ਵੀ ਇਨਕਾਂ ਦੀ ਦੁਕਾਨ 'ਤੇ ਜਾਣਾ ਜਾਂ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਹਸਪਤਾਲ 'ਚ ਜਾਣਾ ਇਹ ਸਾਡਾ ਮਿੰਨੀ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਹਸਪਤਾਲ ਵੀ ਹੈ ਅਤੇ ਇਨਕਾਂ ਦੀ ਦੁਕਾਨ ਵੀ ਹੈ ਅਤੇ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਇਨਕਾਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਗਰੰਟਿਡ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਾਈਸਿਸ ਹੋਣਗੇ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਟੋਟਲ ਕਰਕੇ ਦੇਖ ਲਓ ਇਹ ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੋ ਵੀ 50% ਆ ਉੱਥੇ 70 ਲੱਗਿਆ ਉੱਥੇ 90 ਲੱਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਤਾਂ ਇਹ ਦੇਖਣਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜੇਬ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰੋ ਸਿੰਥੀਆ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟੋਟਲ ਦੱਸੇਗੀ ਕੁਆਲਿਟੀ ਵਧੀਆ ਹੋਏਗੀ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪੈਸੇ 100 ਜਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਵੱਧਦੇ ਬਚਦੇ ਨੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਲੈ ਲਓ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ $20-25-$30 ਹੀ ਵੱਧਦੇ ਨੇ ਫਿਰ ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਜਾਂਦੇ ਉੱਥੋਂ ਲੈ ਲਓ ਹੈ ਨਾ ਅਤੇ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਹੋ ਅੰਦਰੋਂ ਕਿਉਂਕਿ ਆਤਮਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫੱਟ ਦੱਸ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਜੇ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੇ ਹੋ ਕਿ ਇੱਥੇ ਹੋਸਪਿਟੈਲਿਟੀ ਵਧੀਆ ਨਾਈਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬੋਲਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਰਿਸਪੈਕਟ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਸੇਵਾ ਦਾ ਮੌਕਾ ਦਿਓ ਐਸੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਡਾਕਟਰ 5 ਦਿਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਆਪਟੀਕਲ ਦੇ ਸਟੋਰ ਨੇ ਇਨਕਾਂ ਦੀਆਂ ਦੁਕਾਨਾਂ ਨੇ ਉੱਥੇ ਹਫ਼ਤੇ 'ਚ 1 ਦਿਨ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਕੁਝ ਘੰਟਿਆਂ ਲਈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ 5 ਦਿਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਡਾਕਟਰ ਕਿਉਂਕਿ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਤਾਂ ਅੱਖਾਂ ਦੀਆਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵੱਧ ਗਈਆਂ ਸੋ ਐਨੀਵੇ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਿਟੇਲ 'ਚ ਨਾ ਜਾਂਦਾ ਇਹ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿ BNC ਵਿਜ਼ਨ ਸੈਂਟਰ ਜਾਂ BNC ਮੈਡੀਕਲ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਤਾਬੂਨ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਮਾਈਂਡ ਐਂਡ ਬੋਡੀ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਸਤੁਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਨੰਬਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਉਹਦਾ ਨੰਬਰ ਹੈਗਾ 2895609012401250120160127 ਇਹ ਸਾਰੇ ਸਾਡੇ ਨੰਬਰ ਨੇ BNC ਮੈਡੀਕਲ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਤਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਕਿਉਂਕਿ 289 ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਔਖਾ ਜਿਹਾ ਨੰਬਰ ਸੀਗਾ ਅਤੇ ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ 2 ਨੰਬਰ ਹੋਰ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਬਰੈਂਪਟਨ ਦਾ ਏਰੀਆ ਕੋਡ 905 905 ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਲੈ ਲੈਂਦੇ 905 ਏਰੀਆ ਕੋਡ ਹੈ 7935858 5888 ਅਰਜੈਂਟ ਕੇਅਰ ਦਾ ਅਤੇ 5866 ਵਿਜ਼ਨ ਸੈਂਟਰ ਦਾ ਬਾਕੀ ਨੰਬਰ ਉਹ ਸੇਮ ਨੇ 9057935888586 ਸੋ ਇਹ ਨੰਬਰ ਨੇ ਸਾਡੇ ਇਹਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਮਾਈਂਡ ਐਂਡ ਬੋਡੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਪਿਛਲੇ ਵੀਕ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ ਪਿਓਰਲੀ ਮੈਡੀਸਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਰਾਂਗੇ ਸੋ ਮੈਡੀਸਨ ਜਿਹਨੂੰ ਕਿ ਅਸੀਂ ਫਾਰਮੇਸੀ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਇੱਥੇ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਉੱਥੇ ਮੈਡੀਸਨ ਸ਼ੋਪ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਇੱਥੇ ਫਾਰਮੇਸੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕੈਨੇਡਾ 'ਚ ਸੋ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਫਾਰਮਾਸਿਸਟ ਆਏ ਨੇ ਪਰ ਫਾਰਮਾਸਿਸਟ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਨਹੀਂ ਜਿਵੇਂ ਉੱਥੇ ਕੰਪਾਊਂਡਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਦੇ ਆਰ ਵੈਲ ਕੁਆਲੀਫਾਈਡ ਡਾਕਟਰ ਜਿੰਨੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਨੌਲੇਜ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਸੋ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਪ ਨਹੀਂ ਕੁਝ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋਇਆ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਟੂਡੀਓ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਦੁਸ਼ਯੰਤ ਸ਼ਾਹ ਨੇ ਬੜੇ ਪਿਆਰੀ ਪਰਸਨੈਲਿਟੀ ਨੇ ਸਮਾਈਲ ਨੇ ਬੜਾ ਪੋਲਾ ਪੋਲਾ ਬੋਲਦੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੋਰ ਚੱਲਦੇ ਨੇ ਘਾਹ 'ਤੇ ਹੌਲੀ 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 ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬੋਲਬਾਣੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਗੱਲਬਾਤ ਇੰਨੀ ਪਿਆਰੀ ਹੈ ਸੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਕਰਦਾ ਦੁਸ਼ਯੰਤ ਜੀ ਵੈਲਕਮ ਹੀਅਰ ਥੈਂਕ ਯੂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਥੈਂਕ ਯੂ ਫੋਰ ਹੈਵਿੰਗ ਮੀ ਐਂਡ ਨਮਸਤੇ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਐਂਡ ਸਲਾਮ ਅਲੈਕਮ ਟੂ ਆਲ ਦ ਵਿਊਅਰਸ ਸੋ ਦੁਸ਼ਯੰਤ ਜੀ ਮੈਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਈ ਜਸਟ ਵਾਂਟ ਟੂ ਨੋ ਅਬਾਊਟ ਯੂਅਰ ਸੈਲਫ ਕਿ ਕੈਨ ਯੂ ਟੈਲ ਯੂਅਰ ਬੈਕਗਰਾਊਂਡ ਵੈਨ ਯੂ ਕੇਮ ਇਨ ਕੈਨੇਡਾ ਔਰ ਆਰ ਯੂ ਏ ਕੈਨੇਡੀਅਨ ਬੋਰਨ ਸੋ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਸਟੱਡੀ ਤੁਸੀਂ ਕੀਤੀ ਇੱਥੇ ਕੀ ਕੀਤੀ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਮੇਰੀ ਤੋਂ ਮੇਰਾ ਬਰਥ ਹੋਇਆ ਥਾ ਇੰਡੀਆ ਮੈਂ ਐਂਡ ਵਹਾਂ ਪੇ ਮੈਨੇ ਫਾਰਮੇਸੀ ਕਾ ਲਾਇਸੈਂਸ ਲਿਆ ਐਜ਼ ਅ ਫਾਰਮਾਸਿਸਟ ਆਈ ਵਾਜ਼ ਵਰਕਿੰਗ ਦੈਟ ਬਟ ਮੁਝੇ ਪਤਾ ਲਗਾ ਕਿ ਨੌਰਥ ਅਮੇਰੀਕਾ ਮੈਂ ਇੱਕ ਐਕਸਟਰਾ ਰੋਲ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿ ਵੀ ਕੈਨ ਹੈਲਪ ਦ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਰਾਈਟ ਸੋ ਦੈਨ ਆਈ ਮੂਵਡ ਹੀਅਰ ਇਨ 2000 ਰਾਈਟ ਐਂਡ ਯਹਾਂ ਪੇ ਐਗਜ਼ਾਮਸ ਪਾਸ ਕਰਕੇ ਦੈਨ ਆਈ ਜੁਆਇਨ ਲੋਬਲੋਸ ਐਜ਼ ਅ ਫਾਰਮਾਸਿਸਟ ਐਂਡ ਆਈ ਵਰਕ ਦੇਅਰ ਫੋਰ 5 ਈਅਰਸ ਐਂਡ ਦੈਨ ਇਨ 2009 ਆਈ ਸਟਾਰਟਿਡ ਓਨ ਫਾਰਮਸੀ ਇਸਪੈਸ਼ਲੀ ਇਨ ਅਵਰ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਇਨ ਬਰੈਂਪਟਨ ਸੋ ਐਟ ਲੀਸਟ ਆਈ ਕੈਨ ਕਨੈਕਟ ਟੂ ਅਵਰ ਓਨ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਬਿਕੋਜ ਮੇਰੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਇੰਡੀਆ ਮੈਂ ਰਹਿਤੇ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਮੁਝੇ ਲਗਾ ਕਿ ਕੁਛ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਮੈਂ ਕਰੂੰਗਾ ਤਾਂ ਮੁਝੇ ਅੱਛਾ ਲੱਗੇਗਾ ਕਿ ਭਈ ਆਈ ਐਮ ਹੈਲਪਿੰਗ ਮਾਈ ਪੇਰੈਂਟਸ ਇਨ ਇੰਡੀਆ ਰਾਈਟ ਸੋ ਦੈਟ ਵਾਜ ਦ ਹੋਲ ਇੰਟੈਂਸ਼ਨ ਸੋ ਆਮ ਵਰਕਿੰਗ ਐਜ਼ ਅ ਫਾਰਮਾਸਿਸਟ ਰਾਮ ਤੋ ਜੋ ਫਾਰਮਾਸਿਸਟ ਕੀ ਜੋ ਕੁਆਲੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਹੋਤੀ ਹੈ ਜਹਾਂ ਪਰ ਕਿਤਨੇ ਆਫਟਰ ਸਕੂਲਿੰਗ ਕਿਤਨੇ ਸਾਲ ਕਾ ਜੇ ਕੋਰਸਿਸ ਵਗੈਰਾ ਹੋਤਾ ਹੈ 5 ਈਅਰਸ ਕਾ ਹੋਤਾ ਹੈ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਸੋ ਬੀਇੰਗ ਅ ਜੈਸੇ ਮੈਂ ਇੰਡੀਆ ਮੈਂ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਕੀਆ ਥਾ ਤੋ ਵੀ ਹੈਵ ਅ ਬ੍ਰਿਜਿੰਗ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਫੋਰ 1 ਈਅਰ UFT ਮੈਂ ਕਰਨਾ ਪੜਾ
then we have to write 5 different exams. तो वो करके फिर वी गेट द लाइसेंस एज अ फार्मासिस्ट. तो दुष्यंत जी कभी ऐसा तो नहीं हो सकता जैसे इंडिया में होता है, मुझे ये नहीं पता कि टीवी में कहना चाहिए नहीं कहना चाहिए, पर मैं आई 100% नाम 100% श्योर वहाँ पर कोई लाइसेंस वगैरह नहीं होता. वो चाचा जी के साथ ही लगकर जब बुआ जी की दुकान खुली है तो वहीं पर दवाइयाँ बेचने शुरू कर देते हैं, पर मेरे ख्याल यहाँ पर तो टोटली इलीगल है. नो नो नो. फॉर एग्जाम्पल आई विल शेयर माई पर्सनल एग्जाम्पल. राइट, आई वॉज इन अ फार्मेसी एंड माई वाइफ वॉज, मेरी वाइफ प्रेगनेंट थी एंड तो वो गिर गई. राइट, तो स्कूल से फ़ोन आया कि योर वाइफ इज़ इन द हॉस्पिटल, बट मैं नहीं जा पाया क्योंकि फार्मेसी में क्लोज नहीं कर सकता था, क्योंकि अगर मैं फार्मेसी क्लोज करता हूँ तो आई हैव टू लीव एंड फार्मेसी को क्लोज करनी पड़ेगी. राइट, सो दैट्स ट्रिक. राइट, सो वी हैव टू फॉलो ऑल द नॉर्म्स. राइट, सो रात को 9 बजे फिनिश करके देन आई वेंट टू द हॉस्पिटल. राइट, सो ये ऐसी चीज़ थी कि मुझे कोई फार्मासिस्ट भी नहीं मिला जो मुझे आके रिलीव करे और मैं हॉस्पिटल जा पाऊँ. राइट, सो दैट वर्क That is the thing, right? कि मैं नहीं जा पाया. So it's very strict. और दुष्यंत जी आप kindly बताएंगे कि आप आजकल कहाँ पर आपकी फार्मेसी है और उसमें कब खुलती है, क्या उसके टाइमिंग है, क्या लोकेशन है? लोकेशन है ब्रैम्बली एंड कंट्री साइड, वेरी क्लोजर टू द हॉस्पिटल. लाइक आप समझ लो कि 3-4 इंटरसेक्शन नॉर्थ पे ही है, ब्रैम्बली रोड पे, ब्रैम्बली एंड कंट्री साइड पे. मैक पहले मैक का गैस स्टेशन था, अभी नाम कर चेंज करके सर्कल कर दिया उन्होंने. राइट, तो हम 7 दिन खुल रहे हैं. मंडे टू फ्राइडे हम 10 to 8 ओपन होते हैं एंड सैटरडे एंड संडे 10 to 3 होते हैं, बट 4 तो वैसे बज ही जाते हैं. राइट, बट आवर प्रॉमिस इज वी आर ओपन 7 डेज अ वीक. 7 दिन खुल रहे हैं क्योंकि एक ही चीज़ है कि कनाडा ने हम मुझे मौका दिया है तो आई वॉन्ट टू गिव बैक टू द कम्युनिटी. दैट इज़ माई होल मोटो, दैट्स ऑल. दुष्यंत जी, कॉम्प्लिकेटेड मैं आपसे सवाल पूछने लगा हूँ. हाँ जी, कि कुछ फार्मेसीज पर लिखा होता है कि वी आर ओपन 7 डेज, जरा ब्रीफ क्वेश्चन आंसर देना है क्योंकि टाइमिंग के भी रखने. कुछ फार्मेसी लिखा वी आर ओपन 365 डेज, व्हाट इज द टू यू नो डिफरेंट कॉन्सेप्ट, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन 7 डेज जो खुलते हैं या 365, उसका क्या मतलब? 7 डेज में सर, डॉक्टर साहब, इफ कोई लॉन्ग वीकेंड आ गया तो वो व्हेन दे आर क्लोज, बट हम बोलते 365, 7 डेज मीन्स लॉन्ग वीकेंड भी है, वी आर देयर. फार्मेसी इज ओपन एज पर द रेगुलेशन, दैट्स ऑल. ये हमारी प्रॉमिस. सो दर्शकों, जिस तरह के तुम दस ये भी कई साढ़े थोड़ा जगह सू कन्फ्यूजन होंगे कि वह तो 7 दिन खुलती है, पर 7 दिन खुलने का मतलब है भी जो लॉन्ग वीकेंड होंगे ना, जिमें क्रिसमस होगी या नवा साल हो गया या विक्टोरिया डे हो गया, इतने आते हैं लेबर डे हो गया, उदों वो बंद होंगे ने, पर जिन्होंने उत्ते लिखा होंगे 365 डेज, वह मतलब 7 दिन तो खुलनी है पर लॉन्ग वीकेंड भी खुलन. सो यह सारा डिफरेंस है जी, जिते दुष्यंत जी काम करते हैं BNC फार्मेसी के उत्ते, जो कि अंडर IDA फार्मेसी आता है, वह 365 दिन खुलते हैं. असी इन्हों होर भी गल्लां बातें करनी है मेडिसिन के नाल, सो उन्ना चिर तक असं एक छोटी जी ब्रेक लें. डोंट गो अवे. थैंक यू. जैसे कि आपको पता है कि आज हम फार्मेसी के बारे में बात करते हैं, मेडिसिन के बारे में बात करते हैं, और आज हमारे स्टूडियो में दुष्यंत शाह आए हुए हैं जो कि BNC फार्मेसी के इंचार्ज हैं, वहाँ पर फार्मासिस्ट हैं जो कि ब्रैम्बली एंड कंट्री साइड की कॉर्नर के ऊपर है. उनसे हमने बात की पहले सेगमेंट में, हमने उनसे पूछा था कि भी फार्मेसिस्ट की क्या क्वालिफिकेशन होती है. दूसरे सेगमेंट में पूछा भी जो फार्मेसी है उसमें, जो फार्मेसी 7 डेज खुलती है उसका क्या मतलब है, जो 365 दिन खुलती है उसका क्या मतलब है. अब मैं दुष्यंत जी, फर्स्ट ऑफ ऑल वेलकम बैक. थैंक यू. तो मैंने आपसे ये क्वेश्चन पूछना है. हाँ जी. कि ब्रैम्पटन में खास करके हॉस्पिटल के नज़दीक, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, तो 20-25 तो फार्मेसी होंगी. हाँ जी. एवरी कॉर्नर फार्मेसी है. हाँ जी. तो आपने भी खोली है. हाँ जी. सिंपल एंड क्लियर बताओ कि अगर मैं वहाँ पर लगा हुआ हूँ किसी पर, हाँ जी, तो मैं आपके पास क्यों दवाई लूँ? आपकी कौन सी ऐसी खास क्वालिटी है?
क्वालिटी में बस आई विल गिव यू वन स्मॉल एग्जांपल कि एप्पल का फ़ोन है और समथिंग डिफरेंट है, राइट? सो वी बिलीव इन क्वालिटी सर्विस एंड लाइक नेबर में फार्मेसी है, दैट्स ओके. हम क्या करना चाहते हैं कि अगर कोई पेशेंट प्रिस्क्रिप्शन लेके आते हैं, राइट, तो हम ट्राई करते हैं कि ऐसा नहीं कि दवाई बना के दे दिए भी ये गोली तीन बार रोटी के बाद खा लेना एंड दैट्स ऑल. हम मेक श्योर करते हैं कि पूरी प्रोफाइल चेक करते हैं उनकी, और हम ये मेक श्योर करते हैं कि ये दवाई का उनको प्रॉपर नॉलेज है कि नहीं है. वो जो दवाई ले रहे हैं वो जो भी मेडिकल कंडीशन के लिए, वो मेडिकल कंडीशन की उनको नॉलेज है कि नहीं है. फॉर एग्जांपल, अब एक छोटा सा एग्जांपल दूंगा कि आई आस्क वन यंग जेंटलमैन हु साउंड टू बी वेरी एजुकेटेड एंड आई आस्क हिम, कोलेस्ट्रॉल की दवाई ले रहे हैं, आपको कोलेस्ट्रॉल का पता है कितना है आपका नंबर? बोला कि नहीं. मतलब आपको पता है आपका मॉर्गेज कितना है? बोला कि हाँ जी. कार की पेमेंट कितनी जाती है? हाँ जी. गैस का प्राइस क्या है? हाँ जी. आपको आपकी कोलेस्ट्रॉल की पता नहीं है. सो नेक्स्ट डे ही ब्रॉट हीज ब्लड रिपोर्ट, वी डिस्कस इन डिटेल. सो उनको पता चला पिक्चर की मेरी बॉडी में क्या हो रहा है, मेरा इतना होना चाहिए, मैं यहाँ पर हूँ. तो हम ये हेल्प करते हैं कि अदर देन दवाई हम क्या इनपुट्स दे कि उनका कोलेस्ट्रॉल और भी नीचे आ जाए, कि डाइट चेंज करे, एक्सरसाइज का हम प्लानिंग बनाते हैं कि किस तरह से. सो वी ट्राई टू हेल्प इन सच अ वे कि अदर देन मेडिसिन लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन कैसे की जाए. क्योंकि डॉक्टर साहब एवरी मोस्ट ऑफ द पीपल आर बिजी इन नॉर्थ अमेरिका, दे आर ऑलवेज ऑन द रन, भाग. तो हम ट्राई करते हैं कि उनकी स्केड्यूलिंग में हम ऐसा सेट करके बताएं एग्जांपल्स कि आप ऐसा करोगे तो आपकी लाइफस्टाइल बेटर हो जाएगी. क्योंकि पढ़ाई की हेल्थ इज़ द वेल्थ, हेल्थ से आगे कुछ भी नहीं है, राइट? तो हम पहले यहाँ पे रहते हैं और फिर हम घर में रहते हैं, राइट? जब ये घर में रहते हैं ना, तो ये घर को हम इतना क्लीन और सुंदर रखें कि हम फिर मर्सिडीज भी चलाएं या मिलियन डॉलर के हाउस में रहें, राइट? लेकिन इसकी कोई वैल्यू नहीं है बॉडी की, राइट? इसके सारे नंबर्स पता होने चाहिए. तो हम ये ट्राई करते हैं कि पेशेंट को एजुकेट करें. अगर सीनियर हैं तो हम उनके बच्चों को एजुकेट करते हैं कि माताजी का ये प्रॉब्लम है, तो आप मेक श्योर करो कि माताजी कैल्शियम ये टाइम पे ले, ये टाइम पे ना ले. उनको हम सेलफोन में रिमाइंडर डलवाते हैं कि आप मेरे सामने डालो, और एंड देन आप माता को रिमाइंडर करो कि माताजी आपका टाइम हो गया, आप दवाई ले लो. सो हम ऐसा नहीं है कि दवाई बना के दे देते हैं, बट वी ट्राई टू एजुकेट देम इन अ माइक्रो लेवल, कि उनको पेशेंट को समझ में आए कि हमें दवाई ले रहे हैं तो क्यों ले रहे हैं और कब तक लेनी है. दैट इज़ अवर होल आइडिया. दुष्यंत जी, एक क्वेश्चन मेरे दिमाग में अभी अभी आया है कि जो हमारी कम्युनिटी है पंजाबी, हाँ जी, हर मतलब नॉट हर बट 60-70 जो परसेंट लोग हैं उनके माता पिता सास ससुर उनके साथ रहते हैं, और कनाडा में सभी को काम करना पड़ता है. हाँ जी. वो तो सुबह काम चले जाते हैं. हाँ जी. जब काम चले जाते हैं तो पेरेंट्स रह जाते हैं पीछे, उनके पास कार नहीं होती, ना उनको ड्राइवर लाइसेंस होता है. हाँ जी. तो अब उनको दवाई लेनी है. हाँ जी. पर्ची वो डॉक्टर से ले ली, जब बेटी या बेटा या कुछ उसकी बहू पकड़ा गई, तो अब वो जब तक वो वापस घर में नहीं आएंगे तब तक वो दवाई नहीं उनको मिल पाएगी. तो कई बार दवाई होती है कि उनको राइट वे जरूरत होती है. हाँ जी. तो अब वो या तो अगर वो टैक्सी को बुलाएंगे तो इससे कॉस्टली, उनके पास बेचारों के पास पैसे नहीं होते. True. तो उसका कोई सलूशन है आपकी बीएनसी जो फार्मेसी है, आईडी फार्मेसी, उसमें कोई सलूशन आप कोई फैसिलिटी देते हो जिनके पास कार नहीं है कि दवाई कैसे बोले? ओके डॉक्टर साहब, ये बढ़िया क्वेश्चन है. ये मेरे पेरेंट्स के साथ ही होता था, तो हमने एक सिस्टम डेवलप किया कि भाई जैसे अंकल आंटी जी हैं कोई जो इंग्लिश भी नहीं बोलते, तो हमें फ़ोन कर दे. हमारा स्टाफ है जो हिंदी पंजाबी उर्दू हम सारी लैंग्वेज बोलते हैं, राइट? सिर्फ फ़ोन कर दे और एड्रेस और नाम दे दे कि बेटे हमारे पास प्रिस्क्रिप्शन है. तो हमारे पास फुल टाइम 7 डेज का ड्राइवर है, वो जाते हैं प्रिस्क्रिप्शन पिकअप कर लेते हैं, पिकअप करके ड्रॉप ऑफ कर देते हैं बना के, एंड देन ड्राइवर को वो हम दोबारा कॉल कर देते हैं, शाम को वो वापस ड्रॉप करके आते हैं. सो वाई हम ये चाहते हैं कि जैसे डॉक्टर साहब ब्लड प्रेशर की दवाई है, अगर माताजी ने 2-3 दिन नहीं ली तो उसकी साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा हो सकती है हेल्थ पे, राइट? हम ये नहीं चाहते कि उनकी कोई हेल्थ कॉम्प्रोमाइज़ हो. अगर किसी के पास ये इश्यू है तो हमें कॉल कर दे एंड हम प्रिस्क्रिप्शन पिकअप भी करके प्रिपेयर करके हम भेज देते हैं, एंड फ़ोन पे फिर काउंसलिंग. अगर वो ना आ पाए तो हम फ़ोन पे बताते कि ये दवाई है नीले कलर की, कौन से टाइम पे लेनी है, किस तरह से लेनी है. दुष्यंत जी, मैं वैसे बटरिंग नहीं कर रहा, लेकिन जो हकीकत है वो ये है
कि मुझे अरफा मुजफ्फर जो इनकी जो टीवी की करता धरता हैं 770 AM की हैं, उन्होंने भी एक बार मुझे बताया था कि भी हम आपकी ऐड आ रही थी रेडियो पर कि हम फ्री डिलीवरी एंड फ्री पिकअप करते हैं, तो उनके कुछ प्रॉब्लम आ गई हॉस्पिटल में। उन्होंने कहा भी एक तो चेक कर लेते हैं कि सच भी बोलते हैं, क्योंकि एडवर्टाइजमेंट में तो हम बहुत कुछ कहते हैं कि हम ऐसे करेंगे ऐसे करेंगे, लेकिन जो करते हैं उसका एक्शन क्या है, प्रैक्टिकल क्या है। तो उन्होंने वहाँ से आपको फ़ोन किया, तो उन्होंने जब फ़ोन किया तो आपने फ़ोन उठाया, उन्होंने कहा भी मैं यहाँ पर कौन सी सेक्शन में, ब्रैम्पटन में रहते थे किसी और, तो दवाई चाहिए, आपने कहा नो प्रॉब्लम, जरा आप मुझे वो स्कैन या टेक्स्ट मैसेज कर दो। तो उन्होंने बताया कि विद इन एन आवर और सो उनके घर में दवाई थी। तो उन्होंने रेडियो पर भी ये कहा कि भी यूजली लोग एडवर्टाइजमेंट कर जैसे कहते हैं हाथी के दांत खाने में और दिखाने के और, लेकिन उन्होंने इस बात को क्योंकि शी इज़ ए बिग शॉट, वो उनकी अपनी रेपुटेशन है खास करके इस्लामिक और जो मुस्लिम कम्युनिटी है, तो उनका कहना भी बड़ा मजबूत होता है। उन्होंने कहा कि मैंने खुद चेक किया कि जो आप कहते हो वो करते हो, तो इसलिए इसका मतलब ये है कि प्यारे दर्शकों मैं ये कहना चाहता हूँ ये खाली बातें नहीं है, दैट्स इट, दिस इज 100% ट्रू कि अगर आपके पास प्रिस्क्रिप्शन है जिसको हम पर्ची बोलते हैं कहीं किसी डॉक्टर से भी ले हो, तो आप खाली इनको फ़ोन करो कि भी मैं आ नहीं सकता तो मेरे पास पर्ची है, ये अपने आप आपको घर किसी को भेजेंगे, इनके पास फुल टाइम ड्राइवर रखा हुआ है, वो पर्ची उठाएगा और दवाई देगा। लेकिन दुशांत जी मेरा एक फ़नी क्वेश्चन है आपसे, कुछ लोग एक बार मैंने कहीं अनाउंस कर दिया कि वो डिलीवरी जो है पिकअप एंड डिलीवरी वो फ्री है, तो आपके पास मेरे का पेशेंट, मुझे नहीं पता कि आपको याद होगा नहीं होगा, लेकिन मुझे लोग कंप्लेन कर रहे थे कि जी आपने तो अनाउंस किया था कि डिलीवरी फ्री है तो दवाई भी फ्री है, तो मैंने कहा वो दवाई तो नहीं ना फ्री देते, खाली डिलीवरी फ्री देते हो। वो सर्विसेज फ्री है टू द पेशेंट, कि पेशेंट को ड्राइवर को पे नहीं करना है, वो फार्मेसी बेयर करती है एक्सपेंस, बट हम बस वही चाहते हैं कि हम हेल्थ केयर इंडस्ट्री में हैं तो हम वी आर लकी कि हम इतने बेस्ट कंट्री में है कि हेल्थ केयर सिस्टम बहुत बढ़िया है, तो फार्मासिस्ट का एडवांटेज ले, क्योंकि वही हेल्थ केयर प्रोफेशनल ऐसे हैं कि जहाँ पे आप विदाउट अपॉइंटमेंट मिल सकते हो, डॉक्टर साहब से जाना है तो अपॉइंटमेंट करके 10-15 मिनट वेट करनी पड़ती है। तो मैं तो रिक्वेस्ट करूँगा कि आपके कोई भी क्वेश्चंस हो हेल्थ रिलेटेड तो आप अपने फार्मासिस्ट से बात करो, और हमारी फार्मेसी ब्रैम्बलियन कंट्री साइड पर आप आके, आप कोई भी क्वेश्चंस हो आपकी मेडिकल रिलेटेड, यू कैन आस्क अस एनी क्वेश्चंस एंड I will be very happy to answer all the questions. दुशांत जी एक क्वेश्चन मेरे दिमाग में आया था कि इंटेरियो गवर्नमेंट ने बच्चों को कुछ मेरे ख्याल इस साल फ्री की है, तो उसको काइंडली कैन यू लिटिल बिट एक्सप्लेन इट मोर बेटर वे। हाँ जी डॉक्टर साहब, गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा स्टेप, मेरे हिसाब से अच्छा स्टेप लिया है, आई एम नॉट गोइंग ऑन द पॉलिटिकल साइड, क्योंकि सर्टेन पेरेंट्स दे कैन नॉट एफोर्ड सर्टेन काइंड ऑफ मेडिकेशन, राइट, सो अंडर 24 सारी दवाइयाँ कवर्ड नहीं है, बट जो जो मेनली मेंटेनेंस मेडिकेशंस हैं वो कवर्ड है। सो हम क्या करते हैं कि अगर प्रिस्क्रिप्शन आती है बाहर से, अगर वो कवर्ड नहीं है तो वी रिक्वेस्ट टू द डॉक्टर कि डॉक्टर साहब इक्विवेलेंट मेडिकेशन कवर्ड हैं तो हम चेंज कर सकते हैं कि नहीं, एंड मोस्टली डॉक्टर ऑथोराइज इफ़ पॉसिबल, तो पेशेंट को ना भी करना पड़े, राइट, सो अंडर 24 डॉक्टर साहब मेडिकेशन को, तो फिर तो ये और भी अच्छा होगा क्योंकि दवाइयाँ तो जहाँ पर कनाडा में एक्सपेंसिव हैं। हाँ जी, तो अब अगर दुशांत जी के पास जाओगे फॉर एग्जांपल, जैसे इन्होंने पिन पॉइंट किया भी कई बार डॉक्टर ऐसी दवाई लिख देते हैं जो विच इज़ नॉट कवर्ड बाई द ओंटारियो गवर्नमेंट, तो ये कहते हैं कि उसका सब्स्टिट्यूट होता है जो कवर हो जाता है। हाँ जी, जैसे फॉर एग्जाम्पल हम कहते हैं भी कोक पीना है, कोक के पैसे लगेंगे लेकिन पेप्सी के नहीं लगते, तो ये कहते हैं भी इक्वल गुड है तो हम पेप्सी डॉक्टर से लिखवा लेते हैं, तो इस तरह आप हमारे लोगों की ये इस तरह भी हेल्प कर देते हैं कवर्ड हो जाए। दुशांत जी साथ ही मेरा सीनियर्स के ऊपर एक क्वेश्चन था जो काफ़ी लोग मेरे से पूछते हैं कि जो सीनियर्स हैं उनकी जो आपकी कोई फीस होती है दवाइयों के ऊपर, वो कहते हैं भी कुछ लोग माफ़ कर देते हैं या कितनी देनी होती है, वो तो मेरे ख्याल लीगली आप नहीं कर सकते, कुछ डिस्काउंट वगैरह भी देते हो? हम ट्राई करते हैं कि जो एज पर द रेगुलेशंस जो हम कर पाएँ, राइट, वी ट्राई टू हेल्प ऑल द सीनियर्स विद इन अवर प्रोफेशनल बाउंड्री, यस वी हम करते हैं। हाँ जी, लेकिन जो जिनकी लोगों की कवरेज होती है, जैसे बहुत से लोगों की इंश्योरेंस होती है, हाँ जी, जो इंश्योरेंस होती है वो तो इंश्योरेंस पे करती है, हाँ किसी की 80% है, 90% है, 100% है, पर कुछ लोगों की इंश्योरेंस नहीं होती, तो उनको तो मेरे ख्याल में अपनी जेब से ही देने पड़ते हैं पैसे। हाँ जी, हाँ जी। तो उसमें अगर कोई गरीब आदमी हो जो दवाइयाँ महंगी हैं कुछ नहीं दे पा सकता, कुछ आप उनको भी? हम ट्राई करते हैं कि ऐसे कई क्लाइंट्स आते हैं कि जैसे सीनियर्स हैं और उनकी दवाई कवर्ड नहीं होती और उनको चाहिए होती है, तो हम प्रोफेशनल जजमेंट लेते हैं वो टाइम पे कि भाई उनको ऐसा ना हो कि वो बिना, मैं ऐसा करता हूँ कि वो बिना दवाई के फार्मेसी से बाहर ना जाए क्योंकि उनकी हेल्थ कॉम्प्रोमाइज़ हो जाएगी,
बिकॉज ऑफ द मनी आई कॉल देयर किड्स एट होम कि भाई हम क्या कर पाएँ, राइट right? अगर कई बार डॉक्टर साहब क्या होता है कि दे पे मी इन इंस्टॉलमेंट कि हम दो इंस्टॉलमेंट में पे कर देंगे एंड वी कीप द ट्रैक कि भाई उनको मेक श्योर कि दे गेट द मेडिकेशन, राइट? सो वी ट्राई टू हेल्प देम। सो दर्शकों जिस तरह के दस्या है इन्होंने सीधी लैंग्वेज नहीं किया पर इन्होंने इशारा जरूर कर दिता भी ये डेफिनेटली हेल्प कर देने, क्योंकि जे इन्होंने हुण मैनू याद है भी जो असी मैडिकल सेंटर खोलिया सीगा ते मेरी एक ख्वाहिश सीगी भी सारे पेशेंटां नूं असी घरों फ्री पिक करके लियावांगे ते फ्री छड्डांगे ते उत्थे साडे मल्ली साहब सीगे उह कहिंदे तुसीं प्रोफेसर साहब इहो जिहे पंगे ना पाओ क्योंकि जे तुसीं शुरू करती ते तुहाडी बदनामी होणी, हरेक बंदे ने भाई दया करना किसी ने खुश नहीं होना फिर मैं ड्रॉप करती। सो इन्होंने ओपनली नहीं किया लेकिन इनडायरेक्ट पे इन्होंने तुम्हें इशारा जरूर कर दिता भी जे कोई पैसे तुम नहीं भी दे सकते तो उन्होंने देर आर सो मैनी वेज तुहाडे बच्चों नूं पुछ लेणगे जे नहीं वो दे सकते तो थोड़ी इंस्टॉलमेंट दे देंगे जे नहीं दे सकते तो फिर किसी होर तरीके नाल दे देंगे, पर मैं ओपनली इस करके नहीं कह रहा भी ये फ्री भी दवाई दे देंगे क्योंकि सानूं बहुते बंदियां नूं बहुते तो नहीं थोड़े बंदियां नूं होंदी जिथे फ्री मिलती है तो जिन्नी मर्जी लै लो भी कल जाके इतों शो खत्म करन ते नाल ही उत्थे बंदे आके कहन भी तुसीं उत्थे अनाउंस कीता जी सानूं दो दवाई फ्री साढ़े कोल तो पैसे है नहीं क्योंकि पैसे तो साढ़े कोल किसी कोल भी नहीं, पर जे मालक की कृपा होवे फिर असीं मानदे आ कि सानूं परमात्मा दा वी शुड बी थैंकफुल कि उन्हें सब कुछ दिता है। सो मैं तो तुहानूं ये गल दस्सदा भी जदों भी तुहानूं कोई फार्मेसी नाल रिलेटड कोई भी प्रॉब्लम होवे तुसीं बी एन सी जिहड़ी फार्मेसी है ब्रैमली ते कंटी साइड दी नुक्कर दे उत्ते इह दुष्यंत जी उत्थे हुंदे ने तुसीं इन्हां नाल गलबात करो बड़े इह काइंड हार्टड ने, है ना? एक तो होंगे ना भी सिर्फ जेब च पैसे कमाओ तो जेब च पाओ जिन्ना मर्जी लुटना लुटना पैसे इन्हों को पूरी कॉन्सैप्ट है पिछों फैमिली बैकग्राउंड भी है ये मैडिकल रिलेटड ने ब्रदर भी डॉक्टर ने बड़ी अच्छी फैमिली के ने जो तो अच्छा रजिया हो बंदा वो फिर हेराफेरी नहीं करता तो बाकी दूसरी मालक की परमात्मा की जो कृपा होंगी है वो बड़ा सिंसीयर होंगे भी थोड़ा जहा चंगे तरीके बोलो रिस्पैक्ट दो तो थोड़ा जहा जो फायदा हो सकता जरूर करो। सो जो भी तुम्हें कोई हैल्प हो दवाइया की 365 दिन खुलते हैं ब्रैमली तो कंट्री साइड की नुक्कर से क्योंकि साडा टाइम सानूं इजाजत नहीं दिंदा सो मैनूं इत्थे ही खत्म करना पैना है। सो दशांत जी थैंक यू वेरी मच तुसीं साडे शो दे विच आए तो काफ़ी जानकारी दित्ती तो होपफुली सानूं नैक्सट टाइम भी जो जरूरत पई जरूर सानूं तुसीं दोगे। सो अगेन थैंक यू वेरी मच फॉर दिस शो टू वॉचिंग अस ऑन मेडिसन। सो नैक्सट वीक असीं डेंटिस्ट लैके आवेंगे क्योंकि दंदां दी भी बड़ी प्रॉब्लम है फिर साड़ी कि कोई मोच आ गई कोई बाह मोढ़ा दुखद कोई पिठ दर्द होंगी असी फिजियोथैरेपी तो कैरोप्रैक्टिक लैके आवेंगे। सो नैक्सट वीक असी मेरी प्लैनिंग है होपफुली प्लैनिंग मेरी है पर फाइनल परमात्मा ने करनी है तो सो प्लैनिंग मेरी यही है कि नैक्सट वीक असी पहला डेंटिस्ट लैके आवेंगे डॉक्टर्स दंदा के डॉक्टर तो उस तो बाद असी कैरोप्रैक्टर तो फिजियोथैरेपिस्ट भी लैके आवेंगे मैडिकल दे नाल रिलेटड सारिया समस्यावान आप हल कर ने। सो तुम साड़ी खुशकिस्मती है जो तुम सा प्रोग्राम सुनो कि फायदा ले सकते हो उदों तक थैंक यू वेरी मच।